is better Arrakis pure, or according to the Promise. chemist, according to the chemistry, the matter is pure if it is made up of single type of atom or a molecule. तो प्योर मेटल में हमने क्या डाला, मेटल्स, नॉन मेटल्स एंड मेटलॉइड्स, जिसमें एक ही टाइप, लाइक इफ आई एम हैविंग ऑक्सीजन गैस देन इट इज अ प्योर. ओके, इफ आई एम हैविंग वाटर मॉलिक्यूल मगर वाटर में कुछ और डिजॉल्व है दैट इज इम्प्योर. मीन्स सिंगल एटम या सिंगल एटम का बनाओ, जिसमें हमने किसकी बात करी, मेटल, non-metals and metalloids. If you remember, we have talked about that. It consists of which we told them as an element. You will be doing periodic table in class 10. There you will be doing elements which consist of metal, non-metal and metalloids. We have already covered this topic with it. These three are pure. In the pure, we have taken compound also. Like water is a compound, which is inorganic in nature. Organic compounds are those which are basically hydrocarbons. This also you will be doing carbons compound in class 10, like methane, ethane. These are organic compounds. ठीक है बेटे, दीज आर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. तो प्योर में बेसिकली एज ए केमिस्ट्री स्टूडेंट एंड अ टीचर आई शुड एक्सप्लेन यू, प्योर का मतलब ये नहीं कि हम जो जूस पी रहे हैं कि उसमें पानी ऐड किया है वो इम्प्योर होगा. जूस इज इम्प्योर ओनली. ठीक है, जो एक से ज्यादा कंपाउंड का बनाओ या एक से ज्यादा मेटल का बनाओ या एलिमेंट का बनाओ, दैट इज इम्प्योर. अलॉय इज इम्प्योर फॉर अस, इट इज नॉट मेड अप ऑफ वन टाइप ऑफ मेटल. इट इज लाइक ब्रास, ब्रॉन्ज, जो भी है. तो दीज आर इम्प्योर फॉर, दीज आर मिक्सचर्स फॉर अस. प्योर वो चीज है जो एक एलिमेंट है या एक कंपाउंड है. ठीक है, फिर हमने फिजिकल और केमिकल चेंजेस देखे. फिजिकल चेंज हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, जिसको हम रिवर्स नहीं कर सकते. रिवर्स कर सकते हैं, केमिकल चेंज को रिवर्स कर नहीं सकते. व्हेन आई एम टियरिंग ऑफ अ पेपर दैट इज अ फिजिकल चेंज, बट व्हेन आई एम बर्निंग द पेपर दैट इज अ केमिकल चेंज. अब अभी तक तो आपने ये समझा है कि फिजिकल चेंज कांट बी रिवर्स बट केमिकल, ना फिजिकल चेंज कैन बी रिवर्स बट केमिकल चेंज कांट बी रिवर्स. In the higher standard, you will be seeing even chemical changes can be reversed. तो हम reversible reactions भी पढ़ेंगे तब. जो reactions को reverse करोगे आप, ठीक है, आप Haber's process करोगे. Like we have done, this is a chemical change. What is a chemical change? Nitrogen and hydrogen is forming ammonia, a new compound. बट अमोनिया से भी नाइट्रोजन और हाइड्रोजन बन सकती है, दैट इज अ केमिकल चेंज. एक न्यू कंपाउंड बन रहा है बेटे, मगर इसको भी रिवर्स किया जा सकता है, दैट यू विल बी लर्निंग इन द हाईएस्ट स्टैंडर्ड. ठीक है, तो अभी हम केमिकल रिएक्शन, हम अकेले ये नहीं बोलेंगे कि वो रिएक्शन जो कि सिर्फ फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाए, केमिकल रिएक्शन बैकवर्ड भी देखोगे आप. ठीक, फिजिकल चेंज होती है जिसको हम रिवर्स, टियरिंग ऑफ द पेपर, एनीथिंग, इसमें केमिकल जो एनर्जी है, हीट एनर्जी की इन्वॉल्वमेंट बहुत कम हो. अगर मैंने पेपर को काटा तो मुझे इतनी एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ी, वही पेपर को जब बर्न किया तो वी नीड एन एनर्जी. ठीक है, जब वाटर इवेपोरेट किया तो वी डोंट नीड सो मच ऑफ एनर्जी. बट to break down water, that is to break down water into H2 and O2, we need electrical energy. Electrolysis karoge. Again, these all things we have studied in the vacations, before the vacations.
So you have covered it till the pure and physical and chemical changes, and physical and chemical changing you probably might have done in 8th or 7th standard also. So physical change doesn't need any kind of much energy to be done. Paper काट दिया, water को evaporate कर दिया, ठीक है? Water को तोड़ने के लिए दो उनके molecules बनाने के लिए I need energy. That is my chemical energy. That is chemical change going on. But to evaporate this water, I don't need much energy. So this is the difference between chemical and physical change. Okay? So starting doing a refresh and starting a new topic, that is mixtures, which we have started. Just we have started. And we are taking the detail. So mixtures. Mixtures, these are homogeneous. And what does the term homo mean? Same. Same, uniform. Uniform. Heterogeneous. Doesn't remain same. Hetero or non-uniform. If when you are mixing one thing with other and if it is uniformly distributing the other thing, that mixture is known as homogeneous. To clear, give you a definition, before I am giving the definition, I am taking the example. If you are mixing salt, I have taken a salt in water, it will form a homogeneous mixture. If the board is not clear, ठीक है? The mixture which have uniform composition is homogeneous. मतलब अगर आप salt को water में dissolve करोगे तो क्या होगा? Water का first जो drop है जब आप लोगे और last वाली drop लोगे, it will taste the same. That is a uniform composition. ठीक? Non-uniform, अगर मैं water में mud डाल दूं, चलो water में I have taken chalk. अब नीचे ज्यादा सेटल डाउन होगा, ऊपर छोटे छोटे पार्टिकल्स आएंगे, तो ये चौक है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुआ, इट इज नॉट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटिंग. ठीक है? होमोजेनियस में इट हैज यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन, हम कहेंगे होमोजेनियस मिक्सचर हैव यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन एंड हिट्रोजीनियस मिक्सचर हैव नॉन यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन थ्रू आउट मिक्सचर. ठीक? Now let us study. Basically, in the homogeneous mixtures, it comes solutions which are also known as with a true solution. In case of heterogeneous, there are colloidals, the colloidal solution and suspension. In homogeneous mixture, किस तरह के हम बोलते हैं mixtures आते हैं? True solution. जैसे अभी मैंने बात की, नमक को मैंने पानी में बोला, that is a true solution. Salt को पानी में बोलूंगी, that is also a true solution. If I am mixing glucose into water, that is also a true solution. हिट्रोजीनियस में बेटे आगे टू टाइप में आप डिस्टिंग्विश करोगे, वन इज कोलाइडल एंड वन इज सस्पेंशन. सस्पेंशन आई हैव ऑलरेडी टेकन द एग्जांपल, दैट इज चॉक इनटू वाटर. कोलाइडल्स में आप बहुत सारे, मिल्क इज अ कोलाइडल सॉल्यूशन, योर ब्लड इज कोलाइडल सॉल्यूशन, वी विल बी डूइंग फर्दर. ठीक? सो लेट मी स्टार्ट विद द ट्रू सॉल्यूशन एंड टर्म रिलेटेड विद it first.
सॉल्यूशन, सॉल्यूशन इज मेड अप ऑफ टू थिंग्स, वन इज सॉल्यूट एंड वन इज सॉल्वेंट. सॉल्वेंट इज दैट विच इज इन लार्जर क्वांटिटी. And solute is that which is in smaller quantity. और अगर इसको और simplify करें तो जिसमें घोला जाता है that is a solvent, जिसको घोला जाता है that is a solute, that is your solute. हमेशा water ही नहीं solvent होता, alcohol भी solvent होता है. So many solvents are there in the nature. So larger quantity means the thing which is in the larger quantity, it is solvent, and which is in the smaller quantity, it is known as solute. ठीक बेटे, like when dissolving sugar into water, then water is a solvent. And your sugar is solute. Solute वो जो कम quantity में है बेटे, और solvent वो जो ज्यादा quantity में है. ठीक है, and मगर they are uniform. मगर composition is not fixed. Composition is uniform, but composition is not fixed. इसका मतलब क्या है, अगर मैं एक ग्लास पानी में लेती हूँ, अगर एक चम्मच में शुगर डालती हूँ तो भी वो सॉल्यूशन है. अगर टू स्पून ऑफ शुगर आई हैव एडेड तो भी वो सॉल्यूशन है. आई हैव नॉट फिक्स द कॉम्पोजिशन बट इट इज यूनिफॉर्म. द कॉम्पोजिशन कान बी फिक्स्ड. जैसे कि हमने कंपाउंड की बात करी थी तो वॉटर में द रेशियो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन इज फिक्स, that is a pure thing. But in the mixture the ratio is not always fixed, yet it can be uniform. So in the solution the ratio is uniformed, not a fixed ratio. You can take 1 spoon, 2 spoon, 3 spoon, a glass of water, a tub of water, a tumbler of water, a bucket of water, anything. So solvent is that which is larger quantity and solute is that which is in smaller part. Okay, now other term, there are solution, so type of solution, one is bete dilute solution, one is concentrated solution. पहले तो ये समझो बेटे, डाइल्यूट एंड कॉन्सेंट्रेटेड इज रिलेटिव टर्म, नॉट एब्सोल्यूट टर्म. सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रिलेटिव टर्म एंड एब्सोल्यूट टर्म. मैंने एक चम्मच शुगर लिए ग्लास पानी में, और वही ग्लास लिया, एक अदर ग्लास लिया, उसमें मैंने 5 स्पून शुगर डाल दी. अब ये भी एक ग्लास वाटर था, ये भी वही ग्लास वाटर था, इसमें 1 स्पून शुगर है, इसमें 5 स्पून शुगर है. ठीक है बेटे, तो ये इससे ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है. दिस इज मोर कॉन्सेंट्रेटेड देन दिस. इफ आई एम रिलेटिंग विद दिस सॉल्यूशन, इट इज मोर कॉन्सेंट्रेटेड देन दिस. बट इफ आई एड टू मोर स्पून लाइक 7 स्पून ऑफ शुगर हियर, now this will dilute, now this will be concentrated. So this is better relative term. 1 spoon is not dilute. Agar 1 spoon hai, ek mein 5 dale hain, to ye isse zyada concentrated hai. Magar kisi mein aap 7 dal doge to 7 wala isse zyada concentrated ho jayega. Theek hai bete, you should remember the relative. Relative matlab aap ek dusre se relate karte ho.
So what is dilute solution or solution having small amount of solute in a solvent? So in this small amount of solute is present in the solvent. Here, large amount of solute is present in the solvent. ठीक बेटे, so these are relative terms to each other. One solution is a concentrated. As we are added more amount of solute, we have added 7 spoon of solute, that is the sugar, and in one solution we have added 1 spoon of sugar. So this has less amount of solute. ठीक, dilute जिसमें sugar की quantity कम होगी. कॉन्सेंट्रेटेड वो जिसमें शुगर की क्वांटिटी ज्यादा है, मीन सॉल्वेंट की क्वांटिटी इज मोर. फॉर द पॉइंट, सो दिस वी हैव डिस्टिंग्विश्ड टू टाइप ऑफ सॉल्यूशन, दैट इज डाइल्यूट एंड अदर वन इज कॉन्सेंट्रेटेड. नाउ अनदर टाइप ऑफ सॉल्यूशन now one is unsaturated, then comes saturated, and then comes super saturated. Now other type it is, that is saturated, unsaturated and super saturated. ठीक है बेटे, unsaturated. अब last lecture चल रहा है, few of the student are unsaturated, otherwise most of the student are saturated. ने सुबह से बहुत पढ़ लिया मैम, and we are saturated. कि आप बोलते जा रहे हो, हमारे दिमाग में नहीं जा रहा. कईयों में अभी है, अभी हम आई एम टीचिंग समथिंग एंड यू आर गेटिंग समथिंग, यू आर अनसेचुरेटेड, अब पूरी तरह सेचुरेट नहीं हुए. सो अनसेचुरेटेड सॉल्यूशन वो होता है बेटे जिसमें आप और सॉल्यूट ऐड कर सकते हो, यू कैन ऐड मोर सॉल्यूट इनटू. सेचुरेटेड वो आपने इतना ज्यादा सॉल्यूट ऐड कर दिया कि इसके बाद अगर आप और ऐड करोगे वो नीचे बैठेगा. फॉर एग्जाम्पल, इसमें मैंने 3 स्पून ऑफ शुगर ऐड करी एक ग्लास में, अभी और आ सकती है, तो दैट इज अनसेचुरेटेड. इतनी ज्यादा ऐड कर दी कि और नहीं आ सकती, दैट एक पॉइंट आएगा जो नीचे बैठ जाएगी, दैट इज कॉल्ड सेचुरेटेड. और एक सी 30 स्टूडेंट्स आर देयर आई थिंक. अनसेचुरेटेड, सेचुरेटेड एंड सुपर सेचुरेटेड. ठीक है बेटे, सेचुरेटेड में हम और ऐड नहीं कर सकते. टीचर जितना मर्जी समझाते जाए, यू कांट अंडरस्टैंड बिकॉज यू हैव रीच्ड टू अ सेचुरेशन लेवल. ठीक, so if I want to define it, how will I define it? If more amount of solute can be dissolved in given amount of solution, if more amount of solute can be dissolved in given amount of solvent. This is the unsaturated. आप अभी आई हैव गिवन यू एग्जाम्पल, मैंने 3 स्पून ऑफ शुगर डाल दी, मैं अभी डाल सकती हूँ. ठीक है बेटे,
अब मैंने इतनी शुगर डाल दी है ग्लास में कि मैं और शुगर नहीं डाल सकती, दैट इज अ सैचुरेटेड, मगर दिस इज एट अ गिवन टेम्परेचर। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट बेटे, क्योंकि टेम्परेचर में चेंज लेके आओगे, क्या पता आप और डाल सको, है ना, वो हम सुपर सैचुरेटेड की बात करेंगे फिर। तो इफ मोर अमाउंट ऑफ सोल्यूट कांट बी डिजोल्व इन गिवन अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर, इफ मोर अमाउंट ऑफ सोल्यूट कांट बी डिजोल्व इन गिवन अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट, एट वेरी इंपॉर्टेंट एट पर्टिकुलर टेम्परेचर और गिवन टेम्परेचर, दिस वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट। एज चेंज इन टेम्परेचर कैन टर्न अ सैचुरेटेड सोल्यूशन इन टू अ सुपर सैचुरेटेड सोल्यूशन, कैन टर्न विट इज सैचुरेटेड सोल्यूशन इन टू अ सुपर सैचुरेटेड सोल्यूशन। अभी तक मैंने आपको एक ग्लास दिया बेटे, और यू लर्न इन हायर स्टैंडर्ड सैचुरेटेड में भी बेटे हमें ऐसा लगता है कि शुगर डिजोल्व नहीं हो रही, ये इक्विलिब्रियम का पॉइंट है, दिस इज एन इक्विलिब्रियम पॉइंट। उस पॉइंट पे जाके जितनी वो डिजोल्व होती है उतनी वो प्रेसिपिटेट आउट हो जाती है। सैचुरेटेड का मतलब ये नहीं है कि डिजोल्व नहीं होती, टिल दिस क्लास विल डू एज सम ऑफ द स्टूडेंट आर एनटीएस इज वन, सो write down this point, in the saturated solution there is an equilibrium exists, equilibrium condition exists, equilibrium condition hoti hai. What is the equilibrium condition? In which the amount of jo solute hai which is dissolving is equal to the amount of solute which is precipitating. But that is why I'm speaking again and again. I don't know why screen is blur. I think it's internet connection is poor. It is writing here. Again, that is why I am saying again and again all the things. So listen to me carefully what I am saying. Okay, bete. देखो जब आपने एक glass, you have taken one glass. आपने इसमें शुगर ऐड कर दी और आपको ऐसा लगा कि अब ये शुगर डिजोल्व नहीं हो रही, ये नीचे बैठ रही है, अगर इसमें और मैं डालूंगी तो इट विल सेटल डाउन। उस पॉइंट पे जितनी वो डिजोल्व होती है बेटे उतनी वो प्रेसिपिटेट आउट होती है, दैट इज अ सैचुरेटेड कंडीशन। उस कंडीशन में एक इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट करता है, देयर एग्जिस्ट एन इक्विलिब्रियम कंडीशन। ठीक, नाउ लेट अस कम टू सुपर सैचुरेटेड। आई हैव गिवन यू अ ग्लास विद द वाटर एंड यू आर कीप ऑन डिजॉल्विंग दैट शुगर विद द वाटर एंड आई हैव गिवन यू शुगर आल्सो। नाउ यू आर गोइंग ऑन डिजॉल्विंग दैट शुगर इनटू वाटर एंड अ पॉइंट विल कम व्हेन यू विल से कि मैम अब ये डिजॉल्व नहीं हो रही। मैं आपको बोलूंगी बेटे ये बीकर जिसमें आप डिजॉल्व, ये ग्लास जिसमें आप डिजॉल्व कर रहे हो, आप ऐसे करो इसको ना बर्नर के ऊपर रख दो। आप बर्नर के ऊपर रखोगे, आप ये देखोगे कि जो शुगर आपकी डिजोल्व नहीं हो रही थी वो अब डिजोल्व होना शुरू हो गई। अब ऐसा ऐसा सॉल्यूशन को बोला जाएगा सुपर सैचुरेटेड। अब ऐसा क्यों हुआ कि जब हमने हीटिंग करी तो जो सैचुरेटेड सॉल्यूशन है वो सुपर सैचुरेटेड में कैसे कन्वर्ट हो गया? ठीक, अब जब जब आपने ग्लास ऑफ वाटर कंसिस्टिंग ऑफ अ शुगर दैट इज नॉट डिजॉल्विंग व्हेन यू हैव केप्ट ऑन अ बर्नर, तो क्या हुआ? वाटर के मॉलिक्यूल्स में काइनेटिक एनर्जी बढ़ी। काइनेटिक एनर्जी बढ़ने से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हुई। फोर्स इसमें क्या आ गया बेटे? रिजल्ट इन द गैप डिस्टेंस। अब ये जो डिस्टेंस आया है इसमें अपने शुगर जो मॉलिक्यूल हैं
वो स्पेस ऑक्यूपाई कर सकते हैं. दे कैन ऑक्यूपाई द स्पेस एज दे कैन ऑक्यूपाई द स्पेस दे कैन बी डिसॉल्व. सो सैचुरेटेड सॉल्यूशन कैन बिकम अ सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन व्हेन यू विल इंक्रीज द टेम्परेचर. ठीक. सो इट कंसिस्ट ऑफ मैक्सिमम अमाउंट. व्हाट इज सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन? द सॉल्यूशन विच कंसिस्ट ऑफ मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट डिसॉल्व्ड इन पर्टिकुलर सॉल्वेंट एट अ गिवन टेम्परेचर. अगेन एट अ गिवन टेम्परेचर इज अ मस्ट. इससे ज्यादा सॉल्यूट डिसॉल्व नहीं कर सकता बेटे आपका, क्योंकि आपने हीटिंग करके डिस्टेंस दे दिया. अब एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन इज टर्न्ड इनटू सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन व्हेन यू हैव हीटेड अप एट अ गिवन टेम्परेचर. अब मैं बारी बारी ये क्यों बोल रही हूँ एट अ गिवन टेम्परेचर, क्योंकि इसी बीकर को अगर मैं ठंडा करने रख दूं, इसी ग्लास को मैं ठंडा करने रख दूं, जितना मेरा शुगर डिसॉल्व किया है वाटर में, इट विल प्रेसिपिटेट आउट. इट विल रिमेन सुपर सैचुरेटेड व्हेन वाटर इज हॉट, बट एज सून एज आई कूल द वाटर, इट विल बी अगेन बिकमिंग सैचुरेटेड. नाउ नो मोर सॉल्यूट कैन बी डिसॉल्व. सो सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन इज अ सैचुरेटेड सॉल्यूशन इन विच मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट इज डिसॉल्व at a particular temperature. You have increased the temperature, the solution has become super saturated. So got the point? Tomorrow we will be continuing the topic and